still drive me crazy. Hey. हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हाल चाल हैं आपकी? उम्मीद है कि आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। अगर अच्छे नहीं हैं तो आज की वीडियो देख के होपफुली अच्छे हो जाएंगे, पर एक इंसिडेंट को देख के शायद आप थोड़ा सैड हो जाएं, पर आपको शिक्षा मिलेगी कि आपको क्या नहीं करना चाहिए। तो प्लीज़ इस व्लॉग को देखते रहिए, कहीं भी रैंडम सी जगह से ये व्लॉग शुरू हो जाएगा। सो या दैट्स मी। दोस्तों, बाहर आइसक्रीम वाला आइसक्रीम बेचने के लिए आया है, पर हिम्मत बेचारा इतना क्यूट आ, कहंदा कि असी ये देखो आइसक्रीम नहीं लेनी। ओ डैडी ने, डैडी ने उन्हें समझाया, बुझाया, और मम्मी ने समझाया, फिर उन्हें पता चलिया ये चीज। तू इधर तैयार ही लग देन ली, खड़ गए ही तू ही दोनों मोड़ ते। सो हम जा रहे ग्रोसरी शॉपिंग करने के लिए। ग्रोसरी स्टोर्स के पास ही पार्क है, वहाँ पे ये दोनों समय स्पेंड करेंगे और मैं ग्रोसरी शॉपिंग कर लूंगी और वहाँ से मैं लेके आऊंगी हिम्मत के लिए बहुत अच्छी अच्छी आइसक्रीम। मैं दिख नहीं रहा। बाय बाय डैडी। सो हस्बैंड एंड हिम्मत दोनों चल रहे हैं पार्क च प्ले करने लिए, तो मैं जाऊंगी ग्रोसरी ली। ओ दोनों जाने इस करके गए हैं क्योंकि फिर मैं ग्रोसरी रहा। हमने कर ली है ग्रोसरी शॉपिंग, हस्बैंड एंड हिम्मत ने खेला है पार्क में थोड़ा। हिम्मत को एक लड़का मिल गया पार्क में, हिम्मत ने उसे बहुत सारी चीजें दिखाई। केड़ियां चीजें दिखाईया ने? सिखाईया मम्मी तो डांस करना सिखाया। Guys, I got a great idea. Can we show everybody Mimi's new dance move together? Like this one? Okay, let me put the camera there. Then we should gonna show three of us. Koi same nahi karanda changi hai family. Dosto, maine jod kadya is family to kuch together nahi ho sakda. ਇਹ ਕੋਰੀਓਗ੍ਰਾਫਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਦੋਨੋਂ ਪਿਓ ਕੁਛ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੀ ਬੜੇ ਕਾਂ ਆ, ਪੂਨ ਤੇਰੀ ਕੇ ਵਾਲ ਸੁਣਨੇ। ਕਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰੰਗਾਂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਆ, ਉਹ ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਆ। ਆਪ ਦੀ ਐਕਸ਼ਨ ਮੂਵਸ ਮੈਂ ਸੁਧਾਰ ਲਿਆ ਗੱਡੀ ਦੇ ਬੰਦੇ। ਲੈ ਐਦਾਂ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਦੇ ਹੰਦਾ। ਓ ਮੈਨ ਡੈਡੀ, ਐਦਾਂ ਮੈਂ ਹੋਰ ਨਾ ਲਗਾ ਟੈਕਸੀ ਡਰਾਈਵਰ। ਯਾਰ ਤੂੰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਾ, ਤੇਰਾ ਇਹ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਛੁਪਣਾ। ਅੱਜ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਆ ਦੋਸਤੋ, ਗੱਡੀ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਟੈਕਸੀ ਵੀ ਚਲਾਈ, ਮੈਲਬਨ ਚਲਾਈ ਹੈ ਯੈਲੋ ਕੈਬ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਟੈਕਸੀ ਡਰਾਈਵਰ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਮੈਲਬਨ ਚਲਾਈ ਮੈਂ ਯੈਲੋ, ਪਰ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਡਰਾਈਵਰੀ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਬਿਜਲੀ ਬਹੁਤ ਖੜਕਾਈ, काउंटर पे खड़ी थी और कोई काम कर रही थी, मेरा बाहर ध्यान गया रोड पे ते टैक्सी ते अम अम करते नंगे। मैं इतना हंस आया, मैं क्या किया वेला बंदा देना। आप यंग हुंदे ही मैं पढ़दी हुंदी ही तो नहीं आने के इधर डांस देख के मुझे लगा बंदा काम कर रहा है कि की कर रहा। मैं मेरी जेडी बॉस यू कहंदी तू क्यों हंसंदी है? मैं क्या कि बड़ा कम औखा ही, मैं बहुत फीसा मेनू देनिया पेंदियां। ਸਾਡੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਦਿਨ ਸੀ ਇਹ, ਆਲਰੇਡੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟਰਗਲ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਆ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੀ ਸਟਰਗਲ ਕੀਤੀ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਸ ਦੌਰ 'ਚ ਅਸੀਂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਗਏ ਸੀ
ਉਹ ਦੌਰ ਸੀਗਾ ਰਿਸੈਸ਼ਨ ਦਾ 2008 ਚ ਔਰ ਉਦੋਂ ਮੋਸਟਲੀ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਤਾਲੇ ਲੱਗ ਚੁੱਕੇ ਸੀ ਬੰਦ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਸੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਟਰਗਲ ਕਰਨੀ ਪਈ ਕੰਮ ਲੱਭਣ ਲਈ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੀਗੀ ਜੋਬ ਮੇਰੀ ਟੈਕਨੀਕਲ ਪਰ ਉਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਕਿਉਂਕਿ ਟੈਕਨੀਕਲ ਜਿਹੜੇ ਪਲੇਸਿਸ ਸੀ ਵੈਸੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਆ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਤਾਲੇ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰਿਜ਼ਿਊਮ ਚ ਪਾ ਕੇ ਥੱਬੇ ਵੰਡਣ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਟ੍ਰੇਨ 'ਚ ਕਦੀ ਉੱਧਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੈਂਡਮ ਸਟੇਸ਼ਨ 'ਚ ਉੱਤਰ ਕੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚੱਲਦਾ ਵਿਆਹ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹਿੰਦੀ ਆ ਸੋ ਹਮ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੈਂਡਮ ਸਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਉੱਤਰ ਕੇ ਜੋ ਵੀ ਵਹਾਂ ਪੇ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈ ਸਟੇਸ਼ਨ ਕੇ ਪਾਸ ਵਹਾਂ ਪੇ ਐਸੇ ਰਿਜ਼ਿਊਮ ਦੇਤੇ ਤੇ ਹਰ ਦੁਕਾਨ ਪੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋਈ ਕੈਫੇ ਹੋ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋ ਕਿ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੰਮ ਮਿਲ ਜੇ ਪਰ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਉਸੀ ਮੇਂ ਹੋ ਲਾਈਕ ਮੇਰਾ ਥਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਮੇਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੁਝੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ ਥੇ ਮੁਝੇ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਸੀ ਕਿ ਪੈਸੇ ਘੱਟ ਬਣਨ ਪੈਸੇ ਦਾ ਲਾਲਚ ਨਹੀਂ ਆ ਪਰ ਗੋਲਸ ਅਚੀਵ ਹੋਣ ਕਿ ਕੱਲ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋਈਏ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹਾਂ ਸੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵਹੀ ਪਰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਹਾਂ ਸੇ ਮੁਝੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਚਾਹੀਏ ਜਾਂ ਸਨਸੈਟ ਵੇਖਣ ਦਾ ਜਾਂ ਜਹਾਂ ਸੇ ਮੈਂ ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਪਾਉਂਗੀ ਸੋ ਯਾ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਸਕਸੈਸ ਹੋਏ ਕਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਫੇਕ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਨਹੀਂ ਲੈਣੇ ਪਏ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਹੈ ਨਾ ਪੈਸੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਸੀ ਜੋਬ ਤੋਂ ਅਤੇ ਕੰਮ ਵੀ ਸਹੀ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੈਫ ਦਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦੇ ਕੈਨ ਈਜ਼ੀਲੀ ਡੂ ਇਟ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਉਹੀ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਮੋਟੀ ਰਕਮ ਦੇਣੀ ਪਈ ਨਕਲੀ ਬਣਵਾਉਣ ਲਈ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਆ ਸੋ ਰੱਬ ਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਹੀ ਕਰਤੀਆਂ ਵੈਸੇ ਅਤੇ ਯੈਸ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿੱਥੋਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਖਤਮ ਹੋਈ ਆ ਤੁਸੀਂ ਗੱਡੀ ਚਲਾਉਣਾ ਸਿੱਖਦੇ ਸੀ ਨਾ ਕਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਖਤਮ ਹੋਣਾ ਸੀਗਾ ਸੋਰੀ ਦੋਸਤੋ ਅਗਰ ਜਿਨਕੋ ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਨੀ ਟਿਪੀਕਲ ਸਮਝ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਆਤੀ ਪਰ ਯਾ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਾਲੇ ਦੋਸਤ ਹੈ ਜੋ ਹਮੇਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਉਹ ਰਿਲੇਟ ਕਰ ਪਾਏਗੇ ਇਸ ਬਾਤ ਸੇ ਮੈਂ ਓਕਲੀ ਸਟੇਸ਼ਨ ਮੇਂ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਥਾ ਚੈਟਸਟਨ ਮੇਂ ਯਾ ਓਕਲੀ ਚੈਟਸਟਨ ਕਲੇਟਨ ਕਲੇਟਨ ਔਰ ਹਾਂਜੀ How about me? I love you. Can I love you too? No, I complete sentence. You say, daddy. Halal. Say. ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮਜਬੂਰ ਨਹੀਂ ਕਰੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਓਕੇ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤੋ ਹਮ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਕੋ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਹਮਾਰੀ ਬਾਤੇ ਤੋ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਂਗੀ ਮੁਝੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪਕੋ ਬਾਤੇ ਸੁਣ ਕੇ ਮਜ਼ਾ ਆਤਾ ਵੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਹੀ ਹੋਗਾ ਹੈਲੋ ਦੋਸਤੋ ਸੋ ਮੈਂ ਸੋਚਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆ ਕੇ ਆਪਕੋ ਅਪਡੇਟ ਦੇ ਦੂੰ ਜੈਸੇ ਆਪਨੇ ਥੰਬਨੇਲ ਜਾਂ ਟਾਈਟਲ ਮੈਂ ਦੇਖ ਲਿਆ ਹੋਗਾ ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਬਤਾ ਦੇਤੀ ਹੂੰ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਸੋਚਾ ਥਾ ਕਿ ਇਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਮੁਝੇ ਇਤਨੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪਰ ਐਂਡ ਆਫ ਦਾ ਡੇ ਆਪ ਦੇਖੇਂਗੇ ਉਸਕੋ ਸੋ ਕਿਆ ਹੋਆ ਕਿ 3 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਪਿਛਲੀ ਰਾਤ ਮੈਨੇ ਚਨਾ ਕੁਲਚਾ ਬਣਾਇਆ ਥਾ ਲਾਈਕ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸੇ ਬੋਇਲ ਚਨੇ ਮੈਨੇ ਕੁਲਚੇ ਬਣਾਉਣ ਕੇ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਲਏ ਥੇ ਲਾਈਕ ਸੈਲਡ ਡਾਲ ਕੇ ਸੋ ਅਗਲੀ ਸੁਬਹ ਮੈਨੇ ਸੋਚਾ ਕਿ ਉਨ੍ਹੀਂ ਚਨੇ ਕੋ ਮੈਂ ਤੜਕਾ ਲਗਾ ਕੇ ਪੂਰੀਆਂ ਬਣਾ ਲੈਤੀ ਹੂੰ ਔਰ ਪੂਰੀ ਕੇ ਲਈ ਮੈਂ ਆਟਾ ਗੁੰਨਣ ਕੇ ਲਈ ਆਟਾ ਮੈਂ ਯੇ ਸਟੇਅਰਸ ਵਾਲੇ ਏਰੀਆ ਮੈਂ ਰੱਖਤੀ ਹੂੰ ਤੋ ਮੈਨੇ ਨਾ ਤੇਲ ਰੱਖ ਦਿਆ ਪੈਨ ਮੇਂ ਸਟੋਵ ਪੇ ਤੇਲ ਰੱਖ ਦਿਆ ਮੈਨੇ ਗਰਮ ਹੋਣੇ ਕੇ ਲਈ ਮੈਨੇ ਸੋਚਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਤੜਕਾ ਲਗਾ ਲੈਤੀ ਹੂੰ ਬਹੁਤ ਹਲਕੇ ਚਨੇ ਬਣਾ ਲੈਤੀ ਹੂੰ ਪੂਰੀਓਂ ਕੇ ਸਾਥ ਕਿਉਂਕਿ ਹਿੰਮਤ ਕੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲੱਗਤੀ ਹੈ ਸੋ ਆਟਾ ਲੈਣੇ ਕੇ ਲਈ ਮੈਂ ਯੇ ਸਟੇਅਰਸ ਤੱਕ ਗਈ ਤੇਲ ਕੋ ਰੱਖ ਕੇ ਜੋ ਮੇਰਾ ਰੈਗੂਲਰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਐਸੇ ਕਰਤੀ ਹੂੰ ਪਰ ਆਟਾ ਲੇਤੇ ਲੇਤੇ ਮੈਨੇ ਸੁਣਾ ਹਿੰਮਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਸੇ ਚਿਲਾ ਰਿਹਾ ਥਾ ਕਿ ਮੰਮੀ ਮੰਮੀ ਜਲਦੀ ਆਓ ਯਹਾਂ ਪੇ ਫਾਇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਜਬ ਮੈਂ ਆਈ ਮੇਰੀ ਕਿਚਨ ਮੇਂ ਔਰ ਵੋ ਪੈਨ ਕੋ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਗ ਲੱਗੀ ਥੀ ਔਰ ਆਗ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੀ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਮਾਈਕ੍ਰੋਵੇਵ ਐਂਡ ਛੱਤ ਕੀ ਤਰਫ ਐਸੇ ਜਾ ਰਹੀ ਥੀ ਉਸਕੀ ਲਪਟੇਂ ਔਰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰ ਗਈ ਮੁਝੇ ਲਗਾ ਕਿ ਹਿੰਮਤ ਆਗ ਸੇ ਦੂਰ ਰਹੇ ਔਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਗ ਨਹੀਂ ਬੜ ਜਾਏ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਚਤੇ ਨਹੀਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਮੁਝੇ ਲਗਾ ਕਿ ਸਭਸੇ ਬੈਸਟ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਪੈਨ ਕੋ ਉਠਾਊਂ ਔਰ ਬੈਕਯਾਰਡ ਮੇਂ ਫੈਂਕ ਦੂੰ ਲਾਈਕ ਡੋਰ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਵੋ 4 ਕਦਮ ਹੋਗਾ ਸਿਰਫ ਔਰ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਾ ਪਹਿਲਾ ਫਾਇਰ ਵਾਲਾ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਐਸਾ ਕਭੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੇ ਇਸੀ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਕੈਸੇ ਕਿਸ ਕਿਚਨ ਮੇਂ ਸੇਫ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਪਰ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਕਿਉਂ ਹੁਆ ਵੋ ਸੋ ਮੈਂ ਉਠਾ ਕੇ ਉਸਕੋ ਪੈਨ ਕੋ ਬਾਹਰ ਕੀ ਤਰਫ ਬੜੀ ਔਰ ਮੈਂ ਆਲਮੋਸਟ ਮੈਨੇ ਉਸੇ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਰੱਖਾ ਥਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਪਕੜ ਕੇ
ओके दोस्तों, सो मैंने उस पेन को उठाया और मैंने सोचा कि बाहर फेंक देती हूँ मैं इमिडिएटली जो अच्छा आपको समझ में आता है, क्योंकि जब आप पैनिक हो जाते हैं आपको पता नहीं चलता क्या करना चाहिए क्या नहीं। सबसे बड़ी मेरी प्रॉब्लम है कि हिम्मत सेफ रहे, क्योंकि वो उसी एरिया में था और वो बहुत पैनिक हो रहा था कि मम्मी मम्मी इट्स फायर फायर फायर, क्योंकि फायर देखने में बहुत स्केरी थी, जैसी ये पिक्चर है ना बिल्कुल ऐसी फायर थी वो। और मैं उसको सेफली बाहर तक लेके जा रही थी। मैं आपको इमीडिएट आफ्टर की थोड़ी सी फुटेज दिखाती हूँ, मैंने रिकॉर्ड करने की कोशिश की है, पर अगर आपका दिल छोटा है तो मत देखना क्योंकि थोड़ा सा ग्राफिक है वो। मैंने मेरी मम को कहा कि मत देखना क्योंकि वो नहीं देख पाती हैं। सो अगर आप नहीं देखना चाहते तो प्लीज़ मत देखें, और अगर आप देख सकते हैं तो देखें कि एकदम कुछ ही सेकेंड्स में मेरी स्किन इतनी ज़्यादा जल गई, और वो सिर्फ इस वजह से क्योंकि जब मैं बाहर फेंक रही थी उसको, बाहर स्लाइड करने की कोशिश कर रही थी, तो बाहर से हवा आई जो मेरे मुंह पे पड़ी फायर और मेरे हैंड पे। सो यह आपने देखा कि ऐसे मेरा हाथ लेस देन सेकंड में जल गया, पर यह भी मुझे लगता है कि बहुत कम है, थैंक गॉड। बहुत ज़्यादा वर्स्ट हो सकती थी चीज़। जब मैंने मेरा चेहरा मिरर में देखा तो मैं हैरान रही, क्योंकि मेरे सारे बाल आंवले आग के साथ हो जाते हैं ना, जल जाते, वो सारे ऐसे जले हुए थे। इवन यहाँ बैक वाले बाल भी जले हुए थे, आईब्रोज भी और आईलैशेस भी, आईलैशेस बिल्कुल ऐसी होगी चिपकगी नाल। और वैसे मेरे थोड़ा सा यहाँ से भी जला है, पर मेरी ये वाली साइड ऐसे फील हो रही थी कि बर्न हो गई है। पर नेक्स्ट डे चेहरा देख के पता चला कि चेहरे को कुछ नहीं हुआ है, पर आई वॉज़ वेरी स्केयर्ड। अभी भी मुझे फोर्थ दिन है आज, और रात को मुझे ऐसे ऐसे नाइटमेयर ही आ रहे हैं कि फायर कितना डिज़ास्टर कर सकती थी। आई एम वेरी लकी कि बस इतना ही किता है। सो यह आपने मेरा हाथ देखा कि हाथ की कंडीशन कैसी है, और वो रात और वो पूरा दिन, सुबह 11:30 के करीब हो गया था ये इंसिडेंट, और उस सारा दिन मेरा हाथ इतना ज़्यादा बर्न हुआ, इतना ज़्यादा कि जब वो जला तब उतना फील नहीं हुआ जितना सारा दिन जलता रहा हो। इतनी ज़्यादा स्केयरी बर्निंग सेंसेशन है कि टॉलरेट नहीं हो रही थी मुझसे। या एंटीबायोटिक लगाई मैंने जो लगाते हैं बर्न पे, तो उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और मेरा ये वाला साइड हैंड की ठीक है, तो मैंने अपने हाथ को पानी में रखा, पर वो जख्म को नहीं रखा, पर बाकी हाथ को पानी में रखा ताकि ठंडा हो जाए। मुझे रिलीफ फील हो रहा था, पूरी रात बड़ी अखी गई। पर या आज लिटिल बेटर है, थर्ड डे। सो मक दी स्टोरी आ कि अगर आपके साथ ऐसा कोई इंसिडेंट होता है तो प्लीज़ थोड़ा सा काम हो के चीज़ें करें, नहीं जल्दी जल्दी ना मचाएं। और मुझे लगता है कि मुझे क्या करना चाहिए था, पैन को उठा के, अगर मैं उठाना भी चाहती थी तो फ्लोर पर रख देती और उसके ऊपर कोई ब्लैंकेट या फिर या टावल कुछ ऐसा फेंक देती कि आग ख़त्म हो जानी सी, जे मैं उन्हों हीट तो हटा दें। पर दिमाग ने ना काम नहीं किया, पर आग बहुत स्केरी है। सो तुसी ध्यान रखियो अपना। सो आज मेरे हाथ की कंडीशन कैसी है दिखाऊँ आपको, अगर आप नहीं देखना चाहते तो इतों थोड़ा जा 2 मिनट अगे कर लो वीडियो नू। सो मेरा हैंड इस तरफ से ठीक है, पर अदर तरफ से जल गया यार। लुक कितना बुरा है ना। सो या दिस इज माई हैंड नाउ। सो या आई एम डन विद दिस स्केरी स्टोरी। आई होप आपको इससे कोई शिक्षा मिलेगी, और अगर फ्यूचर में आप कहेंगे कि ओ तुम्हारे हैंड को क्या हो गया, तो ये हुआ है मेरे हैंड को। और आप अब कंटिन्यू करें मेरे व्लॉग के साथ। चंगा दोस्तों, आई लव यू। ओके, सो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ करेले की रेसिपी। सबसे पहले करेले की स्किन को बहुत बारीकी, बहुत ही मोटे हाथ से छील लेंगे, क्योंकि मुझे स्किन अच्छी लगती है। उसके बाद अगर तो बीज अंदर सॉफ्ट है तो उसको हम रख लेंगे, अगर बीज पके हुए हैं तो उसको निकाल के अंदर से क्लीन कर लेंगे। और देन करेले को हम एक साइज में स्लाइस कर लेंगे, क्योंकि जब हम इसको फ्राई करेंगे तो वो इवनली कुक हो जाते हैं अगर सारे करेले के स्लाइसेस के साइज सेम हो। सो वंस हम डन हैं हमारे करेले को काटने से, इसको नमक लगा के रख सकते हैं 1-2 घंटे के लिए, पर मैं ओवरनाइट रखने वाली हूँ। सुबह उठ के मैं सबसे पहले करेले ही बनाने वाली हूँ, क्योंकि मुझे करेले बहुत अच्छे लगते हैं। सो मैंने ये कढ़ाई में सरसों का तेल लिया है, क्योंकि करेलों का फ्लेवर मुझे सरसों के तेल में अच्छा लगता है। आप मन चाहे ऑयल में यूज़ कर सकते हैं, बिकेज मुझे इसको फ्राई करना है तो मैं थोड़ा ज़्यादा तेल ऐड कर रही हूँ।
वंस मैंने तेल ऐड कर लिया है, जब तेल गर्म हो जाता है तो मैं इसमें करेले फ्राई कर लूँगी। जैसे भी आपको अच्छा लगता है उतना आप इसको कुक करें। मुझे बहुत ज़्यादा ओवरली कुक्ड करेले अच्छे नहीं लगते हैं, मुझे थोड़े से कच्चे करेले अच्छे लगते हैं। उसके बाद मैं थोड़े से आलू की स्लाइसेस को भी फ्राई करने वाली हूँ। देन हम इसको तड़का लगाएंगे बहुत ही हल्का फुल्का सा। उसके लिए मैंने अनियन की स्लाइस सेम ऑयल में डाल दी है, ऑयल को थोड़ा कम करके। इसमें मैं धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, नमक एंड हल्दी ऐड करके मिक्स कर लूँगी। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ टमाटर, एक टमाटर और 2-3 ग्रीन चिल्ली। जब वो अच्छी तरह मिक्स हो जाता है तो हम इसमें हमारे फ्राइड करेले एंड आलू ऐड करेंगे। और वंस आप इसको मिक्स कर लें तो आप इसमें अमचूर या अनारदाना ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ये करेले की सब्ज़ी खट्टी बहुत अच्छी लगती है। अगर आपको लगता है कि नमक कम है, इस पॉइंट पे भी आप नमक ऐड कर सकते हैं। और हमारी ये बहुत ही अच्छी हल्की फुल्की सी करेले की सब्ज़ी तैयार है, जिसको आप किसी भी रोटी के साथ खा सकते हैं या दाल के साथ सर्व कर सकते हैं। सो आज के व्लॉग के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपने इस व्लॉग को पसंद किया होगा। अगर किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, मुझे मेरे सोशल मीडिया पर फॉलो करें। ऑल लिंक्स टू माई सोशल मीडिया दे आर इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स। गो देयर एंड फॉलो मी देयर एंड बी माई बेस्ट फ्रेंड एंड आई एम गोना सी यू इन माई नेक्स्ट वन। डू नॉट फॉरगेट गाइज, यू आर ब्यूटिफुल द वे यू आर। स्टे हैप्पी, कॉन्फिडेंट एंड स्ट्रांग। वे गाइज कैन डू एनी फ्रीकिंग थिंग। ऑल यू हैव टू डू इज थिंक अबाउट इट एंड टेक एक्शन। दैट इज इट। बाय, लालू।